औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं ਤੁਹਾਡਾ शहजाद शाह और तुसी वेख रहे हैं शहजाद शाह ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। और अज दी जनाब स्पैशल वीडियो जनाब मेरे दोस्तों वास्ते कि इस वीडियो दे इंशाल्लाह तुहानू इन्फॉर्मेशन भी दिसा है गोट फार्मिंग के मुतलक। और जेडे दोस्त जनाब गोट फार्मिंग करना चाहते हैं लेकिन उन्होंने कोल सैटअप नहीं होंदा उन्होंने वास्ते भी इंशाल्लाह स्पैशल वीडियो है भाई, ठीक है। और मुकम्मल तरीका भी इंशाल्लाह दसा है कि जानवरों को किस तरीके पालना चाहिए, किहड़े मौसम में खरीदना चाहिए है, और मुकम्मल इंशाल्लाह इन्फॉर्मेटिव वीडियो लैके आए दोस्तों वास्ते। और सब तो पहले दोस्तों ने यह दस दे भी है कि जनाब जिन्ना दोस्त जेडे दोस्त बैरून मुल्क रहते हैं उन्होंने कोल एक मिसाल है पाकिस्तान में गोट फार्मिंग करनी है, उन्होंने कोल सैटअप नहीं होंदा, या पाकिस्तान दे विच बैठे ने उन्होंने कोल सैटअप नहीं है यानी कि गोट फार्मिंग का, उन्होंने वास्ते कि अगर तुसा जानवर पालना चाहते हैं तो तुसा जनाब जानवर खरीद के साढ़े कोल पलाई ते तुसा रखवा सकते हैं। नंबर साढ़े स्क्रीन पर चलता पे मजीद इंशाल्लाह जिस दोस्त डिस्कस करनी हो राबता भी कर सकता है। और इंशाल्लाह मुकम्मल इन जानवर मुकम्मल यानी कि इन्फॉर्मेशन भी देने हैं कि जानवर किस तरीके पलाई करनी चाहिए, किस तरीके हैवी वेट बनाना चाहिए है। और माशाल्लाह जनाब बाकी ये भी तुम दस दे भी ये जानवर माशाल्लाह तुम चेक करो, ये पिछले माह रमज़ान शरीफ की जनाब ये खरीदा थे सारे टोटल जानवर, ठीक है। ए जनाब हुण यानी कि अज ही लिया है छोटा बच्चा और इस फार्म के छड्डा है। और ये माशाल्लाह जानवर इस वक्त जनाब तकरीबन मूँह दो दंद चार दंद इस टाइम खलोते हैं माशाल्लाह। इन्हों के कद भी चेक करो, इन्हों की पलाई भी चेक करो, और इन्हों का राज की है जनाब तुम इस वीडियो के इंशाल्लाह मिल सी। और जनाब अगर जेडे दोस्त जनाब छोटे बच्चे खरीदन वो जनाब ए मौसम बेहतर है तुस छोटे बच्चे माह रमज़ान के खरीदो, क्योंकि बाद इन्ना छोटा बच्चा का रेट चढ़ जाता है। अगर इन्हों दिनों के बच्चे तुस खरीदो इंशाल्लाह तुहानू मुनासिब कीमत पर भी खरीद दिसा है। अगर जेडे दोस्त बकरियां रखावन बकरे या जो भी एक मिसाल है गोट फार्मिंग के मुतलक रखावना चाहे नंबर साढ़े स्क्रीन पर चलता पिया है, ठीक है। और बाकी जनाब जेडे दोस्त जनाब कहते हैं कि जनाब शहजाद भाई असा जानवर ਜਾਂ पालने खस्सी हैवी वेट, बाकी जनाब ए मौसम है अगर तुसा साढ़े कोल जानवर रखावने छोटे बच्चे सानू खरीद के दिओ, छोटे बच्चे उन्होंनी उम्र तकरीबन होवे 6 तो 7 महीने यानी कि मैक्सिमम इतनी एज वाले जानवर होवें। शुरुआत दे विच जनाब अगर तुसा खरीद के तो खुद आदे कोल ही जानवर अगर रखते हैं तो जनाब इस उम्र के जानवर इस मौसम के लाजमी खरीदो। और उस तो बाद जनाब इन्होंने को जानवर अपने को रखो यानी कि छोटे बच्चे उसने पाइया एक जानवर यानी कि तुसा गंदम डालो शाम दे शाम, और सुबह तो जनाब दोपहर इन्हों सब्ज़ चारा होना चाहिए, ठीक है। और जगह इन्होंने वास्ते खुली होनी चाहिए ताकि जानवर आज़ाद माहौल घूमें, जिस तरीके ये जगह माशाल्लाह बनी हुई है, ठीक है। खुरलिए में माशाल्लाह तुसा चेक कर सकते हैं माशाल्लाह खुराक भी 24 घंटे पई रही है। और उस तो बाद जनाब माह रमज़ान तो 1 महीना पहले 2 महीना पहले तुसा खस्सी कराओ जानवरों, ठीक है। खस्सी करा के इन्हों की डिवर्मिंग शुरू करो यानी कि वैक्सीनेशन जी है भाई पित्ते दी हो गई या PPR दी वो भी जनाब इन्होंने कराओ, ठीक है। तो ये बेहतर होता है क्योंकि वो मौसम की शुरुआत जिस टाइम सर्दी पौंदी उस वक्त इन्हों वैक्सीन हो जानी चाहिए, इन्हें भी माशाल्लाह इवें ही हुई है। और उस तो बाद जनाब जानवरों यानी कि जितनी कणक ज़्यादा पास होना गंदम उतने कद ज़्यादा कर सकते, कणक यानी कि गंदम जी होंगी है इन्हों का यानी कि एक कद बढ़ाती है, और जी गुल्ली होंगी है ये वज़न बढ़ाती है, गुल्ली तो दाना मिक्स इस करके पाते हैं। बाकी इंशाल्लाह खुराक अगे चल के मजीद भी तुम चेक करा सक जी मिक्स करके जनाब डाल रहे हैं खुराक जानवर माशाल्लाह इन्हों की पॉलिश भी चेक करो, ठीक है। और जनाब जिस वक्त सर्दी आती है वो वास्ते बेहतर ये है कि तुसा जानवरों जनाब गुल्ली दाना ला देवो, उस तो बाद जनाब शाम दे शाम मिठा तेल जोड़ा होंदा है वो इन्होंने जानवरों लाजमी दो। ਉਹਦਾ मकसद ये होंदा है कि जानवर पॉलिश बनाता है, ठीक है, वज़न बनाता है ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹ माशाल्लाह यानी कि जानवर नू ना सर्दी महसूस नहीं होवन देंदा। बाकी माशाल्लाह जानवर तुम खुद चेक करो माशाल्लाह कैसे पलाई दे विच जानवर माशाल्लाह वधे ने। हजी मजीद जनाब हले सेल नहीं करने, ये तकरीबन जनाब कुर्बानी तो 1.5 महीना पहला या महीना पहला सेल करने ने जानवर माशाल्लाह बेहतरीन कद की खड़े ने, चेक करो माशाल्लाह। और बाकी जनाब इस वक्त जो गुल्ली का रेट चलता पे काफ़ी दोस्त गुल्ली का रेट भी पूछते हैं फ़ोन करके, तकरीबन जनाब 4800 5000 के लगभग जनाब गुल्ली का यानी कि 1 मन चल रही है। और डकरा जोड़ा वो भी इन्होंने लाजमी, डकरा तो इन्होंने वास्ते सब तो बेस्ट खुराक है, ठीक है। डकरा का तकरीबन जो ना 5500 5000 के करीब जनाब खुराक का रेट है भैया। और जनाब तुम खुराक चेक करा देना मैं ये जी खुराक माशाल्लाह मिक्स की हुई है, डकरा भी विचे गुल्ली भी विचे दाना भी यानी कि 3 चीज़ा मिक्स इस वक्त ये खा रहे हैं जानवर,
ठीक है। और शुरुआत दे विच जानवर जिस टाइम अगर तुसां इन्हां नूं खुराक पावनी है, सब तो पहला थोड़ी जी खुराक पावनी, यानी कि फी जानवर नूं पाया पाया खुराक दा पावना है। ठीक है, जिस वक्त खुराक ते यानी कि वो खाउसी मुड़ मजीद जनाब तुसां थोड़े थोड़े वधा देओ। जिस वक्त जानवर मुकम्मल खुराक ते लग जाता ना, उस वक्त जानवर दे अगू जिन्नी मर्जी खुराक रखसो ना, उस उन्नी खानी होंदी है जिन्नी उन्होंने तलब होंदी है। ठीक है, और देसी खुराक के मुतल्लिक जानवर पालने ने तो जनाब इस तरह पालो। और अगर जनाब टीके तो पालने ने तो फिर डैक्सा जिहड़े ना लोग लाते हैं, उस तरह जानवर ना यानी कि गर्दन ख़त्म हो जाती है, डेली टीके लाने पौंदे ने। टीके तो बगैर खुराक भी नहीं खंदा, जितने तक उन्होंने टीका ना लगे उन्ने देर वो खुराक भी नहीं खंदा, ना पानी पीवे। देसी खुराक का मकसद यही होंदा, जानवर एक तो गोश्त सारा होंदा है, चर्बी नहीं होंदी, जानवर माशाल्लाह खुल पक्की काटदा होंदा। और बाकी मजीद जानवर दोस्तों ने ये भी दस दे कि जनाब अगर तुहाडे कोल किकर अगर लभ जाए ना, किकर इन्हां वास्ते बहुत ही बेस्ट खुराक है, गुल्ली दाने नाल भी बेस्ट। ओहदा मकसद ये होंदा है कि जानवर की पक्की कांड बना दी है, वो जिहड़ा किकर होंदा है। ठीक है, पक्की कांड बनती है उस किकर नाल। किकर अगर डेली पावो ना, पॉलिश भी बनती है तो पक्की कांड बनती है, वो जानवर वास्ते माशाल्लाह बहुत ही बेस्ट रह जाता है। अगर किसी दोस्त को यानी कि किकर मौजूद है, आयोडीन नमक लाजमी रखो, ये जिस तरीके लगा हुआ है, ताकि जानवर ना फिंसी वगैरह फोड़ा वगैरह ना आवे, ये हाजमे वास्ते ठीक होता है। ठीक है, और बाकी गर्मी अगर फुल होवे तो फिर इन्हों शक्कर वाला पानी दो, शक्कर भी मिक्स करते पानी दे विच ते इन्हां दे अगू रख देवो। ठीक है, ताकि जानवर जनाब ठंडी तबीयत रहन। बाकी माशाल्लाह जानवर चेक करो बेहतरीन देसी खुराक दा पले, ना कोई इन्हों टीका लगा हुआ है ना कुछ, यानी कि देसी खुराक तुहाडे सामने चेक कराया है। 24 घंटे इन्हां दे अगू खुराक पड़ी रहती है, जितनी मर्जी खावें जिस टाइम मर्जी खावें, यानी कि जितनी इन्हों तलब होवे। बाकी जनाब सुबह शाम यानी कि ना इन्हों खुराक भी इन्हों अगू पई है। दोपहर वक्त इन्हों जनाब सब चारा पाते हैं, बरसीन का खास तौर बरसीन का कुतर के जनाब इन्हों अगू पाईदा है। बाकी माशाल्लाह जानवर तुसा मजीद चेक करो बेहतरीन है जानवर माशाल्लाह पक्की कांड दे। और बाकी जिस दोस्त अगर किसी किस्म के जानवर खरीदने होने, नंबर साडा स्क्रीन पर चलता भी है, इन्फॉर्मेशन लवड़ी होवे लै सकते हैं। जानवर खरीदने होवे जनाब इंशाल्लाह मंडियां नाल मुनासिब रेट ते तुहानूं इंशाल्लाह खरीद के देना साडी जिम्मेवारी है। और बाकी माशाल्लाह जानवर तुस ये भी चेक करो। और बाकी जेह्ड़े सानू इन्फॉर्मेशन देने का मकसद है कि जनाब तुस साडी वीडियो वेखते हैं, ठीक है, तो तुहानूं साडे थ्रू कुछ ना कुछ सीखने को मिले। और बाकी जेह्ड़े दोस्त रखते हैं शौक के जनाब गब्बन बकरियां का, अगर इन्हां दिनों दे विच तुसां गब्बन बकरियां खरीदो ना तो बेस्ट रह जासी, क्योंकि हुण मौसम ठीक है, बकरियां सूसन, बच्चे माशाल्लाह सही पलसन। ठीक है, बकरे माशाल्लाह ये भी चेक करो जनाब तुहाडे सामने इस वक्त यानी हुण इन्हां नूं पानी पिला रही है। ठीक है, लेकिन इस वक्त इन्हां नूं कोई शक्कर नहीं पा रहे हैं, कोई कुछ नहीं, सादा पानी माशाल्लाह पी रहे हैं। तकरीबन हाजी 12 का टाइम है तो माशाल्लाह जानवर चेक करो इस वक्त पानी पी रहे हैं। जानवर माशाल्लाह खुश इखलाक, यानी कि ना खास तौर अगर जानवर वास्ते खुली जगह हो सी ना, उतना जानवर बेहतर रह जासी। क्यों जो जानवर आज़ादी मिल सी तो जानवर जनाब खुश रह सी। अगर जानवर जनाब तंग जगह च ना, फिर वह यानी कि कद करना वजन करना मुश्किल है। ठीक है, बाद औकात जानवरों की लत्तां भी फिर जांदियां ने, वो इस करके तंग जगह ते भी रहिंदा, क्योंकि जानवर अगर टुरदा फिरदा रहे ना, फिर जानवर माशाल्लाह बेहतर रह जाता है, एक्टिव रह जाता है। और बाकी जनाब आज की वीडियो इतने तक कि जिस दोस्त को जनाब इन्फॉर्मेशन चंगी लगी हो जनाब लाइक करना है, कमेंट करना है, दोस्तों को शेयर करना है। अगर जनाब गोट फार्मिंग मतलब मजीद कुछ जानना है तुस अपने सवाल है रबता करते जनाब व्हाट्सएप पर भी कॉल नंबर जनाब स्क्रीन पर चलता भी है। इंशाल्लाह इन्फॉर्मेशन देना साडा काम है। ठीक है, और बाकी जनाब इंशाल्लाह दोस्तों नाल मुलाकात अगली वीडियो में जनाब। बाकी माशाल्लाह चेक करो। और आज की वीडियो इतने तक कि लाइक कमेंट लाजमी करना है। और ये भी तुसा जरूर दसना है कि जनाब किहड़े शहर तो तुसी बोल रहे हैं, किहड़े शहर तो तुसी साडी वीडियो वेख रहे, ताकि सानू पता चले कि साडी वीडियो केड़ी जगह ते जा रहे हैं। बाकी इंशाल्लाह दोस्तों मुलाकात उसकी जनाब इंशाल्लाह अगली वीडियो में उस वक्त नहीं है। मैं इजाज़त चाहना, दुआ में इजाज़त रखना, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।